आज इस कीबोर्ड के बारे में बताएंगे। ये जो सामने वाला कीबोर्ड है इसके बारे में। विजिट द स्टील सर्विस स्टोर। ये स्टील सर्विस है और स्टील सर्विस एपेक्स 3 RGB गेमिंग कीबोर्ड 10 जोंग RGB एमिनेशंस IP32 वेटर रेजिस्टेंट प्रीमियम मैजेस्टिक रेस्ट विस्पर क्वाइट गेमिंग स्विच। उसके बाद आपको ये सामने कीबोर्ड दिख रहा है, इसका साइज आप देख रहे हैं IPX3 है। स्टील विस्पर क्वाइट टेक्टियल ऑफ साइलेंट वार्नर नेम कीबोर्ड। इसका नाम कीबोर्ड है और लिस्ट प्रेस डिटेल और विथ डायल 3499 इसकी प्राइस है। और यू हैव 50.30% 61.26 shipping of import fees deport to Pakistan detail 50% of gift will। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ से आपको हमने पढ़ के दिखाया। डील जुम 1/50 डिटेल टू पाकिस्तान। उसके बाद आपने नीचे आ जाना है। इसकी जो भी पिक्स मैं आपको दिखा दूँगी। यहाँ से आपने नीचे जाना है तो उसके बाद ये बड़ी इसकी पिक्चर दिख रही हैं। आप यहाँ से प्रोडक्ट इमेज गैलरी, इसकी इमेज गैलरी जो है ये आपको दिख रही हैं। ये सारी इसकी पिक्चर्स आप पास से देख सकते हैं। ये कीबोर्ड है। ये कंपेयर्स विथ सिमिलर एटम। इसका ये सिमिलर एटम यहाँ से बैक साइड से भी आपको ये वाला दिख रहा है। आप बैक साइड से भी देख सकते हैं और फ्रंट से इस तरह से दिखेगा। ये सामने आपके पास फ्रॉम द मैन्युफैक्चरर्स